मॉर्निंग गाइस। देखो हमारे पास इतने सारे टॉयज है, हम सारे टॉयज को चला के दिखाएंगे। चलो ये तो जीसीबी है, चलो जीसीबी को चलाएंगे। हमारे पिंजरे वाले ट्रक है बच्चों, वाओ। चलो हम इसको चलाएंगे। ये क्या है, बड़ी वाले ट्रक है, वाह देखो कितनी सुंदर। चलो हम इसको चलाएंगे। देखो गाइस, ये क्या है, ये एरोप्लेन है, चलो हम इसको चलाएंगे। ये तो ट्रक है, देखो देखो कितनी सुंदर ट्रक है, चलो हम इसको चलाएंगे। नो, ये तो एरोप्लेन को गिरा दिए ट्रक। ये देखो बच्चों, ये वाह, ये तो स्विच ऑन करने की है, चलो इसको स्विच ऑन कर देंगे। चलो ये तो स्विच ऑन नहीं हो रहा है, ब्लू वाली कार है, चलो हम इसको चलाएंगे। ओह नो, देखो वहाँ पर हमारी कार जाके ठहरी है, चलो दूसरी चीज़ें दिखाएंगे। यहाँ क्या क्या है, देखो ये तो साइकिल है, वाह देखो ये कितनी सुंदर साइकिल है बच्चों, और डॉगी भी है पीछे। चलो हम इसको चलाएंगे, ये स्विच ऑन कर देंगे। ओह नो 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 नो, वाह बच्चों देखो कितनी अच्छी साइकिल जा रही है, सबको लेके। ओह नो नो, ये तो ऊपर हो जा रही है। चलो इसको हम स्विच ऑन कर देंगे। तो माल मिक्सिंग ट्रक है, चलो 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 चलो। ओ नो, ये तो ठोक दिया, ट्रक को ठोक दी। ये क्या है, यहाँ पर गिरी वाली, चलो हम इसको उठाएंगे। ये तो डंपर लग रहा है, देखो ये डंपर का ये ऐसा भी हो सकता है, वाह ये मिट्टी फेंकता है, देखो ऐसा मिट्टी फेंकता है बच्चों। चलो चलो हम इसको चलाएंगे। ओ नो, देखो देखो यहाँ पर क्या है, ये तो उल्टा गिरा है। ओ नो, इसको उठा लो, चलो इधर लेके आओ, चलो हम इसको चलाएंगे। चलो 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 ट्रक, ये तो डंपर है, देखो इतने सारे टॉयज है हमारे पास बच्चों। चलो यहाँ पर भी है, देखो देखो कितने सारे टॉयज है, देखो देखो। चलो और क्या है देखेंगे। चलो यहाँ देखो जीसीबी, वाह चलो जीसीबी देखो कितनी सुंदर जीसीबी है, वाह देखो कार को भी ऐसा उठा सकती है और सबकी मदद कर सकती है। फिर इसको मार देंगे। चलो हमारी जीसीबी चल रही है, वाह देखो बच्चों कितनी सारे जीसीबी और ट्रक और देखो एरोप्लेन, कितने सारी चीज़ें हमारे पास, वाह। हमारे चैनल को लाइक करो और सब्सक्राइब कीजिए बच्चों। तो ये क्या है, ये कितनी सुंदर ट्रैक्टर है हमारे पास, देखो कितनी सुंदर ट्रैक्टर है, वाह देखो वाह चले गई। यहाँ पर भी एक है हमारे पास, दो ट्रैक्टर है, वाह देखो कितनी सुंदर है। ये टायर घूमते भी है, टायर देखो देखो ये टायर घूमते भी है। चलो ये चलती भी है ट्रक, वाह देखो देखो चलती भी है। इसको चलाएंगे हम। और नो, देखो इतने सारे टॉयज वहाँ पर, देखो इतने सारे गाड़ियाँ हमारे पास बच्चों। लाइक करो बच्चों, सब्सक्राइब कीजिए बच्चों। चलो चलो और देखेंगे क्या है। ये क्या है, ये तो ऑटो रिक्शा है, चलो ऑटो रिक्शा चलाएंगे। ओ नो, ये क्या है, यहाँ तो गाय माता गिर चुकी है। ओ नो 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 नो, चलो हमारी गाय माता को यहाँ पर लेके जाएंगे। हमारी गाय माता तो चल रही है, चलो हमारी गाय माता को भी यहाँ पर रख दो। चलो वाह कितनी सुंदर लग रही है हमारी गाय माता, देखो यहाँ तो ट्रेन है, वाह कलरफुल ट्रेन है। चलो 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 हम हमारी ट्रेन को लेके चलेंगे। और नो, देखो देखो बच्चों कितने सारे टॉयज।